लो जी 8228 HGMU 42 डाउन कराक्रम एक्सप्रेस रवाना हो रही है। लेफ्ट साइड पे प्लेटफॉर्म नंबर 4 पर 8 डाउन तेज़गाम खड़ी है जो अभी अभी रावलपिंडी से आई है। सुना है ट्रैक जो है क्लियर हो गया है वज़ीराबाद का। ये 8 डाउन खड़ी है और ये आ गई 82 डाउन 42 डाउन शाह हुसैन एक्सप्रेस।